ओ माय गॉड, ये देखो, ये कितने सारे जंगली जानवर वहां पे खड़े हुए हैं। ओ माय गॉड, ये देखो। ओहो, ये देखो, यहाँ तो जेब्रा भी आया हुआ है। ओ ये देखो, कितना प्यारा जेब्रा लग रहा है। ओ माय गॉड, ये देखो, ये देखो हमारा टाइगर। टाइगर भी जेब्रा के पीछे खड़ा हुआ है। ओ माय गॉड। ओहो, ये देखो, एक और ये देखो, येलो वाला टाइगर कितना खतरनाक है। ये तो बब्बर शेर है। ये बब्बर शेर कहाँ से आ गया? ओ माय गॉड, ये देखो, ये हमारी कार है। ये देखो, ओ माय गॉड, ये देखो, टाइगर तो कार के ऊपर बैठ गया है। ओ ये देखो, इसको कार को गिरा देगा। ओ माय गॉड, ये देखो, ये तो डॉग भी उसके ऊपर बैठ गया। अब इसको रखते हैं। ये देखो, ओ माय गॉड, टाइगर कितना तगड़ा लग रहा है। वो तो बब्बर शेर को। ओ माय गॉड, ये देखो, एक डॉगी भी यहाँ पे और आ चुका है। ओ माय गॉड, ये देखो, ये पेड़ कहाँ चला गया? ये ग्रीन वाला पेड़ देखो कितना मस्त लग रहा है। ये देखो, ये ग्रीन वाला पेड़ कितना बढ़िया सा है। ओ माय गॉड, ये देखो, कितने सारे जंगली जानवर हो। माय गॉड, ये देखो, इसने तो गाड़ी को बंदी बना लिया है। ओह, ओ माय गॉड, ओ नो, ओ शिट, ये देखो, कितने सारे जंगली जानवरों ने गाड़ी को बंदी बना लिया। ओ माय गॉड, ये देखो, जेब्रा गिरा पड़ा हुआ है। चलो इसको खड़ा कर देते हैं। ओ माय गॉड, ये देखो, ये वाला पेड़ तो फिर से गिर गया है। ये देखो, बेबी भी यहाँ पे है। ओ माय गॉड, ये तो बेबी को पकड़ के रखे हैं। ये देखो, यहाँ पे तो बेबी जी हैं। वाव, ये देखो, ये बेबी जी यहाँ पे लेटी हुई हैं। ये देखो, बेबी जी का स्कूटर यहाँ पे खड़ा हुआ है। ये देखो, बेबी जी का स्कूटर भी यहीं खड़ा है। देखो कितना प्यारा स्कूटर, वेरी नाइस। तुम स्कूटर बहुत प्यारा है। ये देखो, ये बेबी जी की कार पे सारे जंगली जानवर चढ़ चुके हैं। ओ माय गॉड, ये देखो, बहुत सारे जानवर यहाँ पे हैं। ये देखो, जेब्रा कितना प्यारा लग रहा है। ये व्हाइट कलर का जेब्रा। ये देखो, राइनोसोरस ग्रीन वाला। ओ माय गॉड, ये देखो, यहाँ पे डॉगी और टाइगर तो उसके ऊपर बैठे हैं। और ये देखो, येलो वाला बब्बर शेर। ये बब्बर शेर बहुत खतरनाक है। ये देखो, यहाँ पे स्कूटर खड़ी हुई है। ओ माय गॉड, ये देखो, ओ इधर भी है घोड़ा। और ये देखो, बकरी भी आई है। ये घोड़ा और बकरी दोनों साथ में बैठे। ये देखो, ये बकरी व्हाइट वाली गिर गई। ओ माय गॉड, ये घोड़ा, ये देखो, ओ माय गॉड, घोड़ा भी गिर गया। तुम लोग बहुत खतरनाक हो। ओ माय गॉड, यहाँ तो बहुत सारी कार्स खड़ी हुई हैं। ओ माय गॉड, ये देखो, ओहो, ओ माय गॉड, ये देखो, यहाँ तो स्पाइडरमैन आया है। ये देखो, स्पाइडरमैन ढोलक बजा रहा है। ओ माय गॉड, तुम स्पाइडरमैन बहुत प्यारे हो। तुम यहाँ बैठो, ढोलक बजाओ। चलो, डम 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 ढोलक बजाते हो। बहुत अच्छे हो तुम टाइगर। ये देखो, स्पाइडरमैन बहुत प्यारा है, ढोलक बजाता है। ये रेड वाला स्पाइडरमैन बहुत प्यारा है। चलो, तुम इसको उठा के इस पे रखेंगे। तुम ढोलक के ऊपर बैठ जाओ और उठाएंगे इसको। चलो, इसको बैठाएंगे इसकी खोपड़ी पर। ये देखो, ये राइनोसोरस तो इसकी खोपड़ी पे बैठ गया। ओ माय गॉड, ये तो गिर गया। तुम बहुत खतरनाक हो। ओहो, ये देखो कितना प्यारा है। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो, इसके ऊपर ये रखेंगे। चलो, इसके ऊपर ये रख देते हैं। ये घर रख दिया मैंने इस गाड़ी के ऊपर। गाड़ी, तुम बहुत प्यारे हो। ये तो लक्खा की गाड़ी है। ओ माय गॉड, ये तो लक्खा की कार है। वो यहाँ पे देखो कितने सारे जानवर। चलो, और आपको दिखाते हैं। ओ माय गॉड, ये देखो, यहाँ पे तो एरोप्लेन है। एरोप्लेन बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये देखो, ये देखो, उड़ गया। वाह, कितना प्यारा है वो एरोप्लेन। एरोप्लेन देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो, ये तो उड़ता भी है। ये देखो, इसके पीछे, ओ माय गॉड, ये तो को भाग गया। ओह, फिर से इसको पकड़ते हैं। तुम बहुत प्यारे हो। ये देखो, व्हाइट वाला एरोप्लेन तो बहुत ही प्यारा है। ओह, ये देखो, यहाँ तो इस कार के ऊपर लड़ गया। ओह, ये देखो, ये कार कितनी प्यारी है। वाओ, ये देखो, कितनी प्यारी कार है हमारी थार वाली। ये ग्रीन वाली कार तो बहुत प्यारी है। ओ माय गॉड, ये देखो, हमारे पास ट्रैक्टर ट्राली है। ये देखो कितना प्यारा ट्रैक्टर ट्राली। ओहो, ये देखो, ग्रीन वाला और रेड ट्रैक्टर ट्राली कितने प्यारे लग रहे हैं। ये देखो, बहुत ही अच्छे। ओ, इसको, इस वाले घर को चलो इसके ऊपर रखते हैं। चलो, फटाफट से इसके ऊपर रख देते हैं। ये देखो, बहुत प्यारा लग रहा है। वाह, ये देखो, चलो इसको भी रखे हैं इसके ऊपर। चलो, तुम ट्रैक्टर ट्राली इसके ऊपर हो गए। चलो, इसको लेकर चलते हैं। ओ माय गॉड, तुम हट जाओ, पहले तुम हट जाओ। वाह, ओहो, ये तो कितना, ओ माय गॉड, ये तो गिर गया। नहीं नहीं नहीं, इसको फिर से उठा के अब लेकर चलेंगे। अब तो नहीं गिरेगा ये। ये देखो, चल दिया। चलो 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 चलो। ओ माय गॉड, ये तो फिर गिर गया है। चलो, तुमको उठा के इस पे रखेंगे। चलो, अब तुम्हारी कार लेकर, ओहो नो, वो सीट, ये देखो, अब इस पे रखेंगे। चलो यार, अब तो नहीं गिरेगा। चलो, इसको लेकर चलते हैं। चलो, ट्रैक्टर तुम वहाँ पे चलो, बेबी के पास। हटो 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 हटो, सब लोग हट जाओ हट जाओ हट जाओ। चलो, ये देखो, इसको उठा के इस पे रखेंगे, सबको मारेंगे। ये हटो हटो जाओ, धिचकियाँ हो। ये देखो, तुम भी हटो यार, तुम लोग बहुत दुष्ट हो। ये देखो,
अब ये ब्लैक वाली कार हम इस पे रखेंगे ट्रैक्टर के ऊपर, ताकि कोई उठा के ना ले जाए। ओ माय गॉड, चलो। अरे यार ये कहाँ नहीं आ पा रही, चलो इसको हटाते हैं। ओह ये देखो, चलो तुम हट जाओ, इस वाले घर को हटा देंगे और इसको इस पे बिठा देंगे। चलो तुम इस पे बैठ जाओ। ओ माय गॉड, अब इसको लेकर चलेंगे। ये देखो, अब देखो कार, ट्रैक्टर के ऊपर कार बैठी हुई है। चलो तुम मोटर स्पाइडरमैन यहाँ पे बैठ जाओ, तुम यहाँ पे बैठ के ढोलक बजाओ। ओ माय गॉड, ये देखो कितना प्यारा है। चलो बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कर लो ऐसी वीडियोस को।